दबी हुई धुन। सूरज जंगल की छतरी के नीचे डूब गया, जंगल को सोने और परछाई की धारियों से रंगता हुआ। मोगली एक ऊंची डाल पर बैठा था, दो अजीब से टोकन कसकर अपनी मुट्ठी में पकड़े हुए, एक छोटी लकड़ी की चिड़िया और एक चांदी सा चमकीला बटन। जब भी वो उन्हें छूता, एक धीमी डरावनी धुन गूंजती, उसके कानों में नहीं बल्कि उसके दिल के पीछे एक शांत जगह में, एक अजीब मीठा गीत जिसे वो नहीं जानता था। ये इंसानों का गीत था। उन्हें नीचे रखो छोटे भाई, एक गहरी आवाज गूंजी। भालू बलू चिंता से भरी अपनी समझदार आंखों के साथ करीब आया। वो महक जंगल की नहीं है, ये कानून का उल्लंघन करती है। बघीरा, चिकना काला तेंदुआ, परछाइयों से चुपचाप आया। जंगल का कानून स्पष्ट है, मानव शावक, तुम हमारे साथ हो। वो धुन तुम्हें दूर खींचने की एक चाल है। लेकिन उस गीत ने एक नई भावना जगाई, अकेलेपन का एक अजीब तीखा दर्द। अचानक घना जंगल बहुत विशाल लगने लगा, झुंड की पुकार बहुत दूर। उसने पेड़ों के पार की दुनिया के बारे में सोचा, वो दुनिया जो वो मीठी भूली हुई धुन गाती थी। ये सिर्फ एक खिंचाव नहीं है बघीरा, मोगली फुसफुसाया। ये एक सवाल है। गीत पूछता है, झुंड के बिना तुम कौन हो, अकेले तुम कौन हो? बलू ने मोगली के कंधे पर भारी पंजा रखा। जंगल उस सवाल का जवाब देता है, छोटे, तुम एक भेड़िए हो, तुम एक भालू के दत्तक पुत्र हो। तुम्हारा गीत शिकार है, नदी है, चुपचाप चलना है। उस रात इंसानों का गीत एक चांदी का धागा था जो सीधे मानव गांव की आग की दूर की चमक तक ले जा रहा था। मोगली जाने पहचाने रास्ते के किनारे खड़ा था, उसका दिल अग्निशिखा और उसके पीछे की गहरी आरामदायक अंधेरे के बीच बटा हुआ था। उसने लकड़ी की चिड़िया और चमकीले बटन को उठाया। एक गीत, एक हल्की पुकार थी कि वो क्या बन सकता है। दूसरा नदी की दहाड़ थी, पत्तों की चरमराहट थी, वो होने का गहरा आराम था जो वो पहले से ही था। मोगली ने एक गहरी सांस ली, अपने फेफड़ों को गीली मिट्टी और रात की चमेली की खुशबू से भर लिया। उसने टोकनों को एक खोखली जड़ में गहराई से दफना दिया और परछाइयों की ओर मुड़कर उसने मुक्त लोगों की पूरी, स्पष्ट, आनंदमय आररू की आवाज निकाली।